So today we will be going to deal with regarding the asphyxia and also regarding the poisoning matters which will be leading to the asphyxia. So asphyxia has derived from a Greek word that means pulselessness, but in the forensics the meaning is that whenever the supply of oxygen to the blood and the body tissues is reduced, that means below the normal working level, it is or sometimes it interferes with the normal respiration, then it is called as asphyxia. It's also a state in living organism where there is lack of oxygen for cell metabolism, thereby the body is unable to function properly and thereby any kinds of toxicity is unable to remove, especially regarding the carbon monoxide. And there are two technical terms coming with it, that is anoxia and the hypoxia condition. Anoxia is the lack of oxygen supply to the body and the tissues, and the hypoxia means the inadequate or the reduced supply of oxygen to tissues. So the anoxia is classified into four types, that is anoxic anoxia, stagnant anoxia, histotoxic anoxia, and also regarding the anemic anoxia. Anoxic anoxia मतलब sometimes when we go to the high altitude, यानी कि ऊपर चढ़ते टाइम high altitude, high पर्वत वाले प्रदेश में या फिर बहुत देर तक फायर वाली जगह पे जहाँ पे आग जल गया है वहाँ पे रहने के टाइम में ये एनॉक्सिक एनॉक्सिया वगैरह हो जाते हैं। ये स्टैग्नेंट एनॉक्सिया मतलब सर्कुलेशन वगैरह स्लो डाउन हो जाते हैं, कंजस्टिव कार्डियक फेलियर होते हैं, हीट स्ट्रोक होते हैं या फिर कुछ शॉक होते हैं या फिर कोरोसिव इरिटेंट पॉइजनिंग होते हैं, तो वो सभी ये स्टैग्नेंट एनॉक्सिया में आते हैं। हिस्टोटॉक्सिक एनॉक्सिया मतलब जब हमारे हिस्टोलॉजी यानी कि स्टडी ऑफ सेल्स जो होते हैं, सेल्स जो होते हैं नॉर्मल पोजीशन में कंपेयर टू ऑक्सीजन जब आते हैं यूटिलाइज नहीं होता है तो हिस्टोटॉक्सिक एनॉक्सिया बोलते हैं, स्पेशली हाइपोग्लाइसीमिया कंडीशन में ही आते हैं। दूसरा है एनीमिक एनॉक्सिया मतलब कार्बन मोनोक्साइड की वजह से, हेमरेज की वजह से या कुछ एनीमिक कंडीशन की वजह से एनीमिया और उसकी तरह से एनीमिया भी आते हैं। एस्फिक्सियास के टाइप्स होते हैं मैकेनिकल, ट्रॉमेटिक, एनवायरमेंटल या फिर टॉक्सिक या फिर पैथोलॉजिकल एनॉक्सिया यानी कि एस्फिक्सिया। मैकेनिकल मतलब कोई भी मैकेनिकल कंडीशन या फिर स्मॉथरिंग हो, हैंगिंग की वजह से ये मैकेनिकली एस्फिक्सिया आते हैं। ट्रॉमेटिक मतलब कोई भी इंजरी, अर्थक्वेक हो या फिर कोई भी चेस्ट या फिर व्हीकल की वजह से ट्रॉमा आ गया तो। एनवायरनमेंट मतलब हाई अल्टीट्यूड एरियाज में या फिर वेल में, एनक्लोज्ड स्पेसेस में वगैरह एनवायरमेंटल एस्फिक्सिया कंडीशन होते हैं। टॉक्सिक कंडीशन मतलब ओपियम पॉइजनिंग या फिर कार्बन मोनोक्साइड पॉइजनिंग या फिर साइनाइड पॉइजनिंग की वजह से। पैथोलॉजिकल पॉइजनिंग मतलब प्लूरल इफ्यूजन की वजह से या फिर ग्लोटिस एडिमा की वजह से। ये सभी इनका परसेंटेज कितना परसेंटेज यानी कि मिलीमीटर जी में कितना क्वान्टिटी में हाइपोक्सिया या फिर अबाउट 60 ईयर्स में एन यंग में कितना क्वान्टिटी होना चाहिए। स्टेजेस ऑफ एस्फिक्सिया में स्टेजेस ऑफ डिस्निया, स्टेज ऑफ कन्वर्शन, स्टेज ऑफ एक्सॉशन और फिर रेस्पिरेटरी फेलियर होते हैं। स्टेज ऑफ कन्वर्शन में लेबर्ड या फिर स्पैस्मोडिक रेस्पिरेशन होते हैं। स्टेज ऑफ एक्सॉशन एंड रेस्पिरेटरी फेलियर में एनॉक्सिक ब्रेन डैमेज होते हैं, रेस्पिरेटरी सेटनेस का पैरालिसिस भी होते हैं। क्लासिकल साइंस ऑफ एस्फिक्सिया में साइनोसिस या फिर कंजेशन, पेटिकल हेमरेज या फिर पल्मोनरी एडिमिया होते हैं। कभी कभी नॉन स्पेसिफिक साइंस में फ्लूइडिटी ऑफ ब्लड और फिर डायलेशन ऑफ राइट चैम्बर ऑफ हार्ट। साइनोसिस जो होते हैं हम बेसिकली एक डार्क ब्लू कलर का होते हैं ग्रीक वर्ड में, यानी कि जहाँ पे एबिटन कैपिलरी या फिर ज़्यादा वीनस सर्कुलेशन होता है वहाँ पे ये साइनोसिस दिखता है वो, ताकि ये लिप्स, टिप ऑफ द नोज, नेल बेड्स वगैरह एरिया में साइनोसिस मोस्ट प्रोमिनेंटली प्रेजेंट होते हैं। और फिर ये साइनोसिस ज़्यादा एविडेंट नहीं होता है जब मार्क्ड एनीमिया या फिर कभी डर्मिस थिक है तो, और फिर कभी कभी ये साइनोसिस को पोस्टमार्टम लिविडिटी से भी कष्ट हो जाते हैं। अभी आते हैं ये कार्बन मोनोक्साइड पॉइजनिंग क्या है। यानी कि कोल गैस कैसा कि स्मेल पर्टिकुलर होता है, पर मोस्ट ऑफ द टाइम ये कलरलेस, ऑर्डरलेस, टेस्टलेस गैस ही होता है। लाइटर देन एयर है, ईजी सॉल्युबल इन वाटर, अगर कभी कभी बर्न हो गया तो ब्लू फ्लेम होता है इसमें। ज़्यादातर ये सोर्सेस ऑटोमोबाइल एक्सपोज में या फिर ड्रायर, बारबेक्यू स्टैंड में, स्टव से यानी कि कई तरीके से या फिर आग जल गए हैं, ये सभी कार्बन मोनोक्साइड का सोर्सेस होते हैं। और फिर टोबैको स्मोकिंग में भी, गन पाउडर, माइंस एक्सप्लोसिव में भी। इनका मैकेनिज्म में क्या है कि इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्टेशन चेन को ये ब्लॉक करता है, उससे मॉलिकुलर ऑक्सीजन टू वाटर प्रोड्यूस हो जाए। फेटल डोज एंड फेटल डिस पीरियड ज़्यादातर अनसर्टन है, पर 1000 to 3000 रेट्स पर मिनट है सब बुक्स में जो दिया है। और फिर इनका कोर्सेज ज़्यादातर कम्बस्टन फ्यूम्स को इनहेल करने की वजह से ये है इसमें। और फिर ये सभी इनका सिम्टम्स होता है, डल हेडेक से स्टार्ट होता है, बाद में वीकनेस, डिसीनेस और फिर लॉस ऑफ कॉन्शियसनेस, कन्फ्यूजन, ब्लड विजन वगैरह, और फिर बाद में CNS डिप्रेशन और ब्लड वीकनेस भी आ जाते हैं। मैनेजमेंट में यानी कि शिफ्ट करना है पेशेंट को, एयरवे प्रोटेक्ट करना है, ऑक्सीजन एडमिनिस्टर करना है, पल्मोनरी एडिमा और फिर सपोर्टिव मेजर्स
रॉटन एग लाइक ऑर्डर भी यहाँ पे होते हैं। पोस्टमार्टम लिविडिटी प्रेजेंट है तो ज़्यादातर ग्रीनिश कलर का होता है। ब्लड एंड विसरा जो होते हैं ज़्यादातर ग्रीनिश कलर का होते हैं। पेटिकल हेमरेज वगैरह प्रेजेंट होते हैं इसमें, साथ साथ रेस्पिरेटरी इरिटेशन भी होते हैं। लंग्स जो होते हैं ज़्यादातर कंजेस्टर और एडिमेटस होते हैं। लिवर जो होते हैं ग्रीनिश ग्रे कलर। ज़्यादातर इनका मेडिको लीगल इंपॉर्टेंस जो होते हैं एक्सीडेंटल डेथ की वजह से होते हैं। ऑक्यूपेशनल हजार्ड जो होते हैं क्लोज्ड चेंबर्स वगैरह में यहाँ पे प्रोडक्शन रैपिड होते हैं। इनका कॉम्प्लिकेशन ज़्यादातर परमानेंट ब्रेन डैमेज होते हैं, फीटल डेथ या फिर मिसकैरेज, हार्ट डैमेज या फिर लाइफ थ्रेटनिंग कंडीशंस, बाद में डेथ भी होते हैं। इतना है इसके बारे में। और फिर ये सभी इनका आयुर्वेदिक पॉइंट्स है, यानी कि सार्वदेहिक देह में होते हैं। गंधा, रसा, वर्णा, रचना, यानी कि गैसेस फॉर्म का होते हैं इनके आयुर्वेदिक पॉइंट्स। अंग इसको पुप्पुसा अंग कहते हैं। और फिर सामान्य लक्षण और फिर विशेष लक्षण बोलते हैं। सामान्य लक्षण पहले मैंने डील किया है, यानी कि हेडेक, डिसनेस वगैरह। विशेष लक्षण में चरी, रेड स्किन एंड म्यूकोसा होते हैं। और फिर मेडिको लीगल इंपॉर्टेंस में अकस्मात यानी कि एक्सीडेंटल इंजरी होती है। सामान्य मारक काला और घातक मात्रा ज़्यादातर अनसर्टन और कभी कभी डिग्री ऑफ स्टैम्प के ऊपर डिपेंडेड है। ये सभी इनका परसेंटेज प्रॉब्लम्स है, यानी कि 0 to 10% में आ गया तो कुछ सिम्टम्स में, 10 to 20 में ब्रेथ शॉर्टनेस, फ्लश्ड स्किन और हेडेक होते हैं। 20 to 30 में थ्रोबिंग हेडेक और बसिंग इन ईयर्स होते हैं। 30 to 40 में सीवियर हेडेक, डिजीनेस, नोसिया, वॉमिटिंग होते हैं। 40 to 50% में ड्रंकननेस जैसे गेट होते हैं, इनकोऑर्डिनेशन और स्टैगरिंग होते हैं। 50 to 70 में एस्फिक्सियल कन्वर्जन और रेस्पिरेटरी पैरालिसिस और कभी कभी डेथ भी होते हैं। अबव 70% है तो रेस्पिरेटरी अरेस्ट होते हैं। इनका ज़्यादातर कॉज ऑफ डेथ कार्डियक और रेस्पिरेटरी अरेस्ट से ही होता है।